आपका मोबाइल फोन आपको बता देगा कि आपको कौन सी बीमारी है। आपने सिर्फ खांसना है और आपकी खांसी की आवाज से मोबाइल फोन डिटेक्ट कर लेगा कि आपको कौन सी बीमारी है। नाजरीन, गूगल की जानिब से एक ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सॉफ्टवेयर बनाया गया है जो आपकी खांसी से डिटेक्ट कर सकता है कि आपको कौन सी बीमारी है। नाजरीन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत से लोगों की नौकरियां खा रही है। इससे पहले हमने देखा कि ऑनलाइन जितने भी काम होते हैं, एडिटिंग वगैरह और दूसरे जो वेबसाइट मेकिंग के काम होते हैं, उधर तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने अपनी जगह पक्की कर ली है। लेकिन नाजरीन, अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डॉक्टर्स के काम में भी आ गया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक सॉफ्टवेयर बनाया गया गूगल की जानिब से। नाजरीन, इस सॉफ्टवेयर में हमारी इत्तलात के मुताबिक तकरीबन 30 करोड़ लोगों का डेटा इकट्ठा किया गया। नाजरीन, ना सिर्फ 30 करोड़ लोगों का डेटा इकट्ठा किया गया, बल्कि 10 करोड़ लोगों की खांसी की आवाज को डिटेक्ट किया गया, सेव किया गया। नाजरीन, अब ये काम कैसे करेगी? ये काम ऐसे करेगी कि जब आप इसमें खांसेंगे तो वो जो 10 करोड़ किस्म की खांसी इन्होंने पहले से ही सॉफ्टवेयर में रिकॉर्ड की हुई है ना, उसमें मुख्तलिफ मुख्तलिफ बीमारी है। तो जब आप खांसेंगे तो आपकी खांसी को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सॉफ्टवेयर उन 10 करोड़ खांसियों से मैच करेगा कि आपकी खांसी किस खांसी के साथ मिलती है। नाजरीन, मैच करने के बाद पता चल जाएगा कि वो जो 10 करोड़ खांसियां सेव हुई हैं, उनमें से जिस खांसी के साथ आपकी खांसी मैच हो रही है, उस खांसी को क्या बीमारी है। फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपको बता देगा कि आपको यह बीमारी है। नाजरीन, गूगल ये सॉफ्टवेयर बना रहा है स्टॉप टीबी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर। एक स्टॉप टीबी नामी ऑर्गेनाइजेशन है जिनका यह मिशन है कि 2030 तक हमने पूरी दुनिया से टीबी खत्म कर देना है। तो नाजरीन, अब गूगल का यह मानना है कि यह सॉफ्टवेयर सबसे ज्यादा काम आएगा टीबी में। मतलब कि जब आप खांसी करेंगे तो यह आपको फौरी तौर पर बता देगा कि आपको टीबी होने वाला है या टीबी हो चुका है और आप फौरी तौर पर इसका इलाज करवा लेंगे। नाजरीन, यह मुश्तरका सॉफ्टवेयर है, मतलब कि गूगल और स्टॉप टीबी ये दोनों मिलकर इस सॉफ्टवेयर को ला रहे हैं। अभी यह सॉफ्टवेयर बना लिया गया है साइंसदानों की जानिब से, लेकिन मार्केट में अवेलेबल नहीं है। जैसे ही वो आपके मोबाइल फोन में ये अवेलेबल होगा, मैं आपको बताऊंगा, फिर डाउनलोड कीजिएगा और घर बैठे पता लगवाइएगा कि आपको कौन सी बीमारी है। खैर नाजरीन, इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।